بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الأعمال إلى الله سرور يدخله على مسلم. حدیث پاک میں یہ بات ارشاد فرمائی گئی کہ جو اعمال اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، اللہ تعالیٰ کو جتنے کام پسند ہے ان کاموں میں سے ایک کام جو بہت زیادہ پسند ہے وہ کسی ایمان والے کے دل میں خوشی داخل کرنا ہے. پسندیدہ کاموں میں سب سے زیادہ پسندیدہ کام اللہ کے نزدیک وہ ہے کہ کسی ایمان والے کے دل میں خوشی داخل کرنا اور اس کو خوشی سے ہمکنار کرنا، یعنی خوشی تک اس کو پہنچانا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری حدیثوں میں اور اپنی باتوں سے اور اپنے کاموں کے ذریعے، اپنی باتوں اور اپنے کاموں کے ذریعے یہ بات واضح فرمائی ہے کہ کسی بھی ایمان والے کو خوش کرنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. حضرت ڈاکٹر عبدالحق صاحب قدس اللہ سرہ فرمایا کرتے تھے کہ جب کوئی بندہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے، جب کوئی بندہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے اپنے محبت کا اظہار کرتا ہے تو اللہ جل جلالہ جواب میں زبان حال سے گویا فرماتے ہیں، گویا یوں فرماتے ہیں، اللہ جل جلالہ جواب میں اپنی زبان حال سے یہ بات ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر مجھ سے محبت کرتے ہو تو میں تو تمہارے ساتھ دنیا میں ملنے والا نہیں ہوں. اگر ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے دنیا میں تو ملاقات ہونے والی نہیں ہے. کہ ہم کسی وقت اللہ تعالیٰ سے ملاقات کر کے اپنی محبت کو ظاہر کریں، یہ نہیں ہو سکتا. لیکن اگر تم کو میرے ساتھ محبت ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اے میرے بندو، اگر تم کو میرے ساتھ محبت ہے تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ میرے بندوں کے ساتھ محبت کرو، میری مخلوق سے محبت کرو. اور میری مخلوق سے محبت کرنے کا تقاضا یہ ہے کہ اس کو حتی الامکان جہاں تک ہو سکے خوش کرنے کی اور خوش رکھنے کی کوشش کرو. اللہ سے محبت کرنے کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کے مخلوق کو، اللہ کے بندوں کو جہاں تک ہو سکے خوش کرنے کی اور ان کو خوش رکھنے کی کوشش کرو. اس بارے میں ہمارے معاشرے میں افراط و تفریط پائی جاتی ہے، یعنی بہت کمی زیادتی پائی جا رہی ہے، اعتدال نہیں، بیلنس نہیں ہے. کچھ لوگ تو وہ ہیں جو کسی دوسرے مسلمان کو خوش کرنے کی کوئی اہمیت ہی نہیں سمجھتے. ہمارے معاشرے میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کسی مسلمان کو خوش کرنے کی کوئی اہمیت ہی نہیں سمجھتے اور ان کو یہ بھی نہیں معلوم کہ یہ کتنی بڑی عبادت ہے. کسی ایمان والے کو خوش کر دینا، چاہے اپنی باتوں کے ذریعے اس کو ہم خوش کر دیوے، یہ کتنی بڑی عبادت ہے اس کا ہم کو پتہ ہی نہیں ہے. کسی بھی مسلمان کو خوش کر دیا یا کسی انسان کو خوش کر دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر کتنا اجر و ثواب عطا فرماتے ہیں اس کا ہمیں احساس ہی نہیں. بزرگوں نے فرمایا دل بدستہ آور کے حج اکبر استا، یعنی کسی مسلمان کے دل کو خوش کر دینا یہ حج اکبر ہے، یہ بہت بڑے حج کا ثواب ہے. بزرگوں نے ویسے ہی اس کو حج اکبر نہیں کہہ دیا بلکہ کسی مسلمان کے دل کو خوش کر دینا واقعی اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ اعمال میں سے ہے. ذرا اس بات کو سوچیں کہ اگر اس حدیث کی تعلیم پر ہم سب عمل کرنے لگے اور ہر انسان اس بات کی فکر کرے کہ میں کسی دوسرے کو خوش کروں تو یہ دنیا جنت کا نمونہ بن جائے. دنیا میں رہنے والے سارے انسان اس بات کو سوچ لے کہ میں اپنے رابطے میں رہنے والے سارے لوگوں کو خوش رکھوں تو دنیا کا ماحول تو جنت کا نمونہ بن جائے گا. کوئی جھگڑا ہی باقی نہیں رہے گا، پھر کوئی حسد باقی نہیں رہے گا اور کسی بھی شخص کو دوسرے سے کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی.
لہٰذا اہتمام کر کے دوسرے کو خوش کرو، تھوڑی سی تکلیف اٹھا کر اور قربانی دے کر دوسروں کو خوش کرو۔ اگر ہم تھوڑی سی تکلیف اٹھا لیں گے اور اس کے نتیجے میں دوسرے کو راحت اور خوشی مل جائے گی تو دنیا میں چند لمحوں اور چند منٹوں کی جو تکلیف ہم نے اٹھائی ہے اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ آخرت میں جو ثواب ہمیں عطا فرمائیں گے وہ دنیا کی اس معمولی سی تکلیف کے مقابلے میں کہیں زیادہ عظیم ہے۔ ایک حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کی بہت ساری قسمیں بیان فرمائی ہے۔ ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کی بہت ساری قسمیں بیان فرمائی کہ یہ عمل بھی صدقہ ہے، فلا عمل بھی صدقہ ہے، وہ عمل بھی صدقہ ہے، اور صدقہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس عمل پر ایسا ہی ثواب ہے جیسے صدقہ کرنے کا ثواب ہے۔ پھر اسی حدیث کے آخر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَأَن تَلْقَ أَخَاكَ بِوَجْهٍ طَلَقٍ، یعنی ایک صدقہ یہ ہے کہ اپنے بھائی کے ساتھ شگفتہ اور مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ ملے، بشاشت کے ساتھ اور مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ اپنے بھائی سے ہم ملے۔ جب ہم کسی سے بھی ملاقات کریں تو اس کو یہ احساس ہو کہ ہماری ملاقات سے اس کو خوشی ہوئی ہے اور اس ملاقات سے اس کے دل میں ٹھنڈک محسوس ہو، اس کو صدقہ کرنے میں شمار فرمایا۔ اگر ہم اتنا کام کرتے ہیں تو یہ اتنا بڑا کام ہے کہ صدقہ کرنے کے برابر اس کا ثواب ہے۔ لہذا جو لوگ دوسروں سے ملاقات کے وقت اور برتاؤ کے وقت لیے دیے رہتے ہیں، یعنی اپنے کاموں میں ہی مشغول رہتے ہیں، اپنا ہی کام اپنا ہی کام، لوگوں سے ملاقات کے وقت بھی اور لوگوں سے برتاؤ کے وقت بھی، اور اپنے وقار کے پردے میں اپنے آپ کو ریزرو رکھتے ہیں، لوگوں سے ملنا جلنا بہت کم، اگر ملاقات ہوئی تو بھی جو ہے سرسری، تو ایسے لوگ سنت طریقے پر عمل نہیں کر سکتے۔ سنت طریقہ یہ ہے کہ جب اپنے مسلمان بھائی سے ملے تو خوش خلقی کے ساتھ، اچھے اخلاق کے ساتھ، اچھے مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ ملے اور اس کو خوش کرنے کی کوشش کرے۔ دوسری طرف بعض لوگوں میں یہ بے اعتدالی پائی جاتی ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ دوسرے مسلمان کو خوش کرنا بڑی عبادت ہے، لہذا ہم تو یہ عبادت کرتے ہیں کہ دوسروں کو خوش کرتے ہیں، چاہے وہ خوش کرنا کسی گناہ کے ذریعے ہو یا کسی ناجائز کام کے ذریعے ہو۔ جب اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ دوسروں کو خوش کرو تو ہم یہ عبادت انجام دے رہے ہیں، حالانکہ یہ گمراہی کی بات ہے۔ ہم کسی کو گناہ کے ذریعے خوش نہیں کر سکتے، اس لیے کہ دوسروں کو خوش کرنے کا مطلب یہ ہے کہ حلال اور جائز طریقے سے خوش کیا جائے۔ اگر ناجائز طریقے سے کسی کو خوش کیا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ گناہ کر کے اللہ تعالیٰ کو تو ناراض کر دیا اور بندے کو خوش کر دیا، یہ کوئی عبادت نہیں۔ لہذا اگر دوسرے کی مروت میں آ کر یا اس کے تعلقات سے مرعوب ہو کر امپریس ہو کر گناہ کا ارتکاب کر لیا تو یہ کوئی دین نہیں، یہ کوئی عبادت نہیں، بلکہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اکبر بادشاہ کے زمانے میں فیضی نام کے بہت بڑے ادیب اور شاعر گزرے ہیں۔ ایک مرتبہ وہ حجام سے داڑھی منوا رہے تھے ایک صاحب ان کے پاس سے گزرے، انہوں نے جب دیکھا کہ فیضی صاحب داڑھی منوا رہے ہیں تو ان سے کہا آگا ریش متراشی، جناب آپ یہ داڑھی منوا رہے ہو؟ جواب میں فیضی نے کہا، داڑھی منوانے والے شخص نے کہا، بلے ریش متراشم بلے دلے کسے نمی خراشم، جی ہاں داڑھی تو منوا رہا ہو لیکن کسی کا دل تو نہیں دکھا رہا، کیا ہو گیا اس میں؟ میں اگر داڑھی منوا رہا ہوں تو کسی کا دل تو نہیں دکھا رہا، مطلب یہ تھا کہ میرا عمل میرے ساتھ ہے، میں جو گناہ کر رہا ہوں وہ گناہ میرے ساتھ ہے، میرے اس گناہ کی وجہ سے کسی کو تکلیف تو نہیں پہنچ رہی، میں کسی کے دل کو تو نہیں دکھا رہا ہوں، اور تم نے جو میرے اس عمل پر مجھے ٹوکا، داڑھی منوانے کے عمل پر مجھے جو ٹوکا اس کے ذریعے تو تم نے میرا دل دکھایا۔ تو اس پر ان صاحب نے جواب میں کیا کہا، دلے کسے نمی خراشی ولے دلے رسول اللہ میں خراشی،
जनाब आप जो ये कह रहे हो कि मैं किसी का दिल नहीं दुखा रहा हो, ठीक है आप दाढ़ी मुंडवा रहे हो और दाढ़ी मुंडवाने की वजह से आपकी सोच ये है कि आपकी इस अमल से किसी का दिल नहीं दुख रहा, लेकिन ध्यान में रखो आपके इस अमल के ज़रिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल दुख रहा है। लिहाजा बाज़ लोगों के जहन में भी और ज़ुबान पर भी ये बात रहती है कि हम तो दूसरे लोगों का दिल खुश करते हैं और अब दूसरों का दिल खुश करने के लिए किसी गुनाह का इर्तिकाब भी करना पड़े, कोई गुनाह भी करना पड़े तो कर गुजरेंगे। भाई अल्लाह ताला को नाराज़ करके, अल्लाह ताला की नाफरमानी करके और अल्लाह ताला के हुक्म को पामाल करके किसी इंसान का दिल खुश किया तो क्या खुश किया, क्योंकि अल्लाह ताला को तो नाराज़ कर दिया, ये तो कोई इबादत नहीं है। इस हदीस का मंशा ये है कि जो जायज़ उम्र है उनमें मुसलमानों को खुश करने की फ़िक्र करो। इब्तिदा में शुरू में जो हदीस पढ़ी गई कि मुसलमान को खुश करना ये अल्लाह के नज़दीक बड़ा पसंदीदा काम है, तो खुश करने का मतलब ये है कि जायज़ मामलों में मुसलमानों को और तमाम इंसानों को खुश रखने की कोशिश की जाए। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस की तशरीह करते हुए फरमाया, ये मामूल सूफिया का मसले तबई के है यानी सूफिया किराम जो अल्लाह के दोस्त और अल्लाह के वली होते हैं, हर मुसलमान को खुश करने की फ़िक्र उनकी तबीयत बन जाती है, उनके पास आकर आदमी हमेशा खुश होकर जाता है, रंजीदा होकर नहीं जाता, इसलिए कि अल्लाह तबारक व ताला के फजल से उनको इस सुन्नत पर अमल की तौफीक होती है कि वो अल्लाह के बंदों को खुश करते हैं। फिर आगे फरमाया, इसकी एक शर्त है, वो ये कि इस सुरूर को दाखिल करने से खुद सुरूर में दाखिल न हो जाए, ये खुशी दाखिल करने की वजह से हम खुद किसी बुराई में मुब्तला न हो जाए, यानी दूसरों का तो दिल खुश कर रहे हैं और उसको खुशी पहुंचाने की फ़िक्र में है, लेकिन उसके नतीजे में खुद बुराइयों में यानी गुनाहों में दाखिल हो गए, ऐसा न करें। आगे फरमाया, जैसा उन लोगों का तरीका है जिन्होंने अपने मसलक का लकब सुलह कुल रखा हुआ है, यानी बाज़ लोगों ने अपना मसलक सुलह कुल बनाया है, उनका कहना यह है कि हम तो सुलह कुल है, लिहाजा कोई कुछ भी करे हम किसी को भी किसी गलती पर नहीं टोकेंगे, किसी बुराई को बुरा नहीं कहेंगे, हम तो सब के साथ अच्छे रहेंगे, चाहे कोई कितने ही गुनाह करे किसी को किसी गलती पर नहीं टोकेंगे, किसी को किसी बुराई से नहीं रोकेंगे, किसी बुराई की तरदीद नहीं करेंगे, क्योंकि हम तो सुलह कुल है, ये तरीका सही नहीं है। आगे हजरत वाला फरमाते हैं, बाज़ लोग तो इसी वजह से भलाई का हुक्म भी नहीं करते और बुराइयों से नहीं रोकते, मसलन अगर फला को नमाज़ पढ़ने के लिए कहेंगे तो उसका दिल बुरा होगा, उसको गलत लग जाएगा, अगर फला को किसी गुनाह पर टोकेंगे तो उसका दिल बुरा होगा, दुखी होगा और हमसे किसी का जी बुरा न हो, ये हम ख्याल रखते हैं। फिर फरमाया, क्या उनको कुरान पाक का यह हुक्म नज़र नहीं आया, वला तअखुज़कुम बिहिमा रअफतुन फी दीनिल्लाह, कि तुमको अल्लाह के दीन के बारे में उन पर तरस न आए। लोगों को खुश तो रखा जाए लेकिन अल्लाह का दीन का जहाँ पर नुकसान हो रहा हो वहाँ पर किसी पर तरस नहीं खाया जा सकता, यानी एक शख्स दीन की खिलाफ वर्जी कर रहा है, गुनाह का इर्तिकाब कर रहा है, उसके बारे में हमारे दिल में ये शफकत पैदा न हो कि अगर मैं उसको गुनाह करने पर टोकूंगा तो उसका दिल दुखेगा, अगर इस तरह की शफकत पैदा हुई तो समझो कि हम दीन से बहुत दूर है। अलबत्ता ये ज़रूरी है कि उसको कहने के लिए, गुनाह से टोकने के लिए, बुराई से रोकने के लिए तरीका ऐसा इख्तियार करे जिससे उसका दिल कम से कम दुखी हो। किसी को अगर समझाना है तो ऐसा तरीका इख्तियार करे कि जिससे उसका दिल कम से कम दुखी हो, दिल आज़ार उसलूब इख्तियार न करे, ऐसा लहजा न इख्तियार करे जिससे उसके दिल को तकलीफ़ पहुँचे, बल्कि नरमी का अंदाज हो, उसमें हमदर्दी हो, मोहब्बत हो, शफकत हो, खैर खाही हो, उसका भला चाहना हो, इखलास हो, गुस्सा निकालना और उसको ताना देना मकसूद न हो। लेकिन ये सोचना कि अगर मैं उसको टोकूंगा तो उसका दिल दुखेगा, चाहे कितने भी नरम अंदाज में कहूँ, तो ये सोच दुरुस्त नहीं।
इसलिए कि अल्लाह ताला को राज़ी करना तमाम मखलूक को राज़ी करने से मुकद्दम है। अल्लाह को राज़ी करना ये सबसे पहले है, फिर उसके बाद मखलूक को राज़ी करना है। लिहाजा दोनों इंतहाई गलत है, इफराद भी और तफरीद भी। बस अपनी तरफ से हर मुसलमान को खुश करने की कोशिश की जाए, लेकिन जहाँ अल्लाह की हुदूद आ जाए यानी हराम और नाजायज़ बातें आ जाए, तो फिर किसी का दिल दुखे या खुश हो उस वक्त बस अल्लाह ही का हुक्म मानना है। उस वक्त इताअत सिर्फ अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की करनी है, किसी और की परवाह नहीं करनी। अलबत्ता हत्तल इम्कान जहाँ तक हो सके नरमी का तरीका इख्तियार करना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको ये बात समझने की तौफीक अता फरमाए। आगे की रिवायत है عن ابي ذر الغفاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خالق الناس باخلاقهم او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم। حضرت ابو ذر غفاري رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا لوگوں کے ساتھ ان کے مزاج اور ان کے مذاق اور اخلاق کے مطابق برتاؤ کرو, لوگوں کے ساتھ ان کے مزاج उनकी सोच और उनके अखलाक के मुताबिक बर्ताव करो। ये भी दीन का एक हिस्सा है कि इंसान को जिन लोगों से भी वास्ता पड़े उनके मिजाज और उनके अखलाक की रियायत करते हुए, और वो कोई ऐसा काम न करे जो उनके मिजाज के ख़िलाफ़ हो और जिससे उनको तकलीफ़ पहुँचे। चाहे वो काम फी नफ्से ही जायज़ हो, हराम और नाजायज़ काम न हो, लेकिन ये ख्याल करके कि इस काम के करने से उनके मिजाज पर भारी पड़ेगा तो वो काम न किया जाए, ताकि उससे उनकी तबीयत पर कोई गिरानी पैदा न हो, ताकि उनकी तबीयत पर कोई बोझ न पड़े। दूसरे के मिजाज की रियायत दीनी मुआशरत के अबवाब में एक बड़ा अजीम बाब है। इस्लामी मुआशरा उसके जितने भी अबवाब है, उसके जितने भी हिस्से हैं, उसमें ये सबसे बड़ा हिस्सा है के दूसरे के मिजाज की रियायत करना। अल्लाह ताला हकीमुल उम्मत हजरत मौलाना थानवी रहमतुल्लाह अलैह के दर्जात बुलंद फरमाए, उन्होंने इस बाब को वाज़ह किया है, इसलिए कि यह भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का बड़ा अजीम पहलू है। हदीस शरीफ में वाकिया आता है कि एक मरतबा हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में तशरीफ फरमा थे, और आप इस हालत में बैठे हुए थे कि आपने एक तहबंद पहना हुआ था, लुंगी पहनी हुई थी, और वो तहबंद काफ़ी ऊपर तक चढ़ा हुआ था, और बाज़ रिवायतों में आता है कि घुटने तक चढ़ा हुआ था। तहबंद लुंगी यहाँ घुटने तक चढ़ी हुई थी। हो सकता है कि ये वाक़या उस वक्त का हो जब घुटने का हिस्सा सतर में दाखिल करार न दिया गया हो, घुटनों खुला हुआ था। इसका मतलब यह है कि यह उस वक्त का वाक़या हो कि घुटनों सतर में दाखिल न हो, अभी उसका हुक्म न आया हो। बाज़ रिवायतों में आता है कि घुटने ढके हुए थे। बहरहाल जो भी हो, समझने की बात यह है कि इतने में किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी, किसी ने दरवाज़ा खिटखिटाया। मालूम हुआ कि हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ लाए हैं। आपने अंदर आने की इजाज़त दे दी। वो अंदर आकर आपके पास बैठ गए, और आप जिस अंदाज में बैठे हुए थे उसी अंदाज में बैठे रहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी हालत में बैठे रहे, अपनी लुंगी को ठीक नहीं किया, और आपके पांव मुबारक खुले रहे। थोड़ी देर के बाद फिर दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी। पता चला कि हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ लाए हैं। आपने उनको भी अंदर आने की इजाज़त दे दी। वो भी आकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठ गए। आप उसी हालत में बैठे रहे, और अपनी हैयत में आपने कोई तब्दीली नहीं फरमाई। हजरत उमर फारूक आए तब भी आप उसी हालत में बैठे रहे। थोड़ी देर के बाद फिर दरवाजे पर दस्तक हुई। आपने पूछा कौन है? पता चला कि हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ लाए हैं। आपने फौरन अपना तहबंद नीचे करके अपने पाँव मुबारक अच्छी तरह ढक लिए। तहबंद फौरन नीचे कर लिया और अपने पाँव मुबारक पूरे अच्छी तरह से ढक लिए। फिर फरमाया कि अब उस्मान को अंदर बुला लो। चुनांचे वो भी अंदर आकर बैठ गए। एक साहब ये सारा मंजर देख रहे थे, तो उन्होंने पूछा कि या रसूल अल्लाह, जब हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ लाए तो आपने अपनी लुंगी नीचे नहीं की, बल्कि वैसे ही आप बैठे रहे,
जब हजरत फारूक के आजम तशरीफ लाए तब भी आप उसी तरह बैठे रहे, लेकिन जब हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ लाए तो आपने अपनी हयत में, अपनी बैठक में तब्दीली पैदा फरमा दी। आपने अपनी लुंगी बिल्कुल ठीक कर ली, इसकी क्या वजह? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में इरशाद फरमाया, मैं उस शख्स से क्यों हया न करूं जिससे फरिश्ते भी हया करते हैं, मैं उस शख्स से क्यों शर्म न करूं जिससे फरिश्ते भी शर्म करते हैं। अब बात क्या थी उसमें कि हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु का खास वस्फ हया का था, उनके अंदर शर्म बहुत ज़्यादा थी, और मुमकिन था कि जब वो अंदर दाखिल होते और हुजूर को इस हाल में बैठा हुआ देखते तो वापस चले जाते, क्योंकि उनके मिजाज में शर्म ज़्यादा थी। अल्लाह ताला ने हया में उनको बहुत ऊंचा मकाम अता फरमाया था, और आपका लकब ही, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु का लकब ही कामिलुल हया वल ईमान था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने तमाम सहाबा के मिजाजों से वाकिफ थे। आप अलैहिस्सलाम को सारे सहाबा का मिजाज पता था कि मेरे कौन से सहाबी का क्या मिजाज है, और हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में भी आपको इल्म था कि उनके अंदर हया बहुत ज़्यादा है। अगरचे घुटने तक पाँव खुला होना कोई नाजायज बात नहीं थी, इसलिए हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु के आने पर आपने खुला रखा, और हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु के आने पर भी आपने खुला रखा, क्योंकि वो कोई नाजायज बात नहीं थी। लेकिन हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के आने पर आपने ये सोचा कि चूंकि उनकी तबीयत में शर्म ज़्यादा है, अगर उनके सामने मैं इसी तरह बैठा रहूँगा तो उनकी तबीयत पर बहुत बोझ पड़ेगा और उनकी तबीयत इसको नागवार महसूस करेगी। इस वजह से उनके अंदर आने से पहले पाँव को आप अलैहिस्सलाम ने ढक लिया और तहबन को नीचे कर लिया। वो हजरात सहाबा जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक इशारे पर अपनी जानें कुर्बान करने के लिए तैयार थे, उनके मिजाजों के आपने इतनी रियायत फरमाई, आप अलैहिस्सलाम ने उनके मिजाजों की जो आपके लिए अपने जाने कुर्बान करने के लिए हर वक्त तैयार रहते थे इतनी सारी रियायत फरमाई। फ़र्ज़ करें कि अगर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु के आने पर इसी तरह बैठे रहते जिस तरह बैठे हुए थे तो उनको हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या शिकवा हो सकता था, कुछ नहीं हो सकता था। लेकिन आपने इस बात की तालीम दे दी अपने अमल के ज़रिए कि तुम्हारे ताल्लुक वालों में, आप इस्लाम ने हम सबको ये काम करके ये सबक दिया कि हम सब अपने ताल्लुक वालों में जो शख्स जैसा मिजाज रखता हो, जो शख्स जैसा मिजाज रखता हो उसके साथ वैसा ही बर्ताव करे। देखिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी बारीक बीनी से अपने साथियों के मिजाजों का ख्याल फरमाया करते थे। एक मरतबा हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐ उमर, मैंने एक अजीब ख्वाब देखा है। मैंने ख्वाब में जन्नत देखी और उस जन्नत में एक बड़ा आलिशान महल बना हुआ देखा। मैंने पूछा कि यह महल किसका है? मुझे बताया गया कि यह उमर का महल है, उनके लिए तैयार किया गया है। वो महल मुझे इतना अच्छा लगा कि मेरा दिल चाहा कि अंदर चला जाओ और अंदर जाकर देखो कि उमर का महल कैसा है। लेकिन फिर ऐ उमर, तुम्हारी गैरत मुझे याद आ गई। ऐ उमर, आप अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि मुझे तुम्हारी गैरत याद आ गई कि तुम्हारी तबीयत में अल्लाह ताला ने गैरत बहुत रखी है। मुझे ख्याल हुआ कि उमर से पहले उनके महल में दाखिल हो जाना और उसको देखना उनकी गैरत के मुताबिक नहीं होगा, इस वजह से मैं उस महल में दाखिल नहीं हुआ। जब हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने यह सुना तो रो पड़े और अर्ज किया, औ अलैक या रसूल अल्लाह, अगारो या रसूल अल्लाह, क्या मैं आप पर गैरत करूंगा? आप इस्लाम ने उनका ख्याल रखा, लेकिन हजरत फारूक आजम यूं फरमा रहे हैं कि या रसूल अल्लाह, क्या मैं आप पर गैरत करूंगा? अगर गैरत है भी तो वो दूसरों के लिए है, आपके लिए नहीं है। क्या आप पर गैरत करूंगा? क्या हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे पहले महल में क्यों दाखिल हुए? अब आप हम सब इस बात का अंदाज़ा लगाए कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे कैसे लतीफ़ पेराए में, कैसी कैसी बारीक चीज़ों में अपने साथियों के मिजाजों की रियायत की। आप इस्लाम ने
अपने साथियों की मिजाजों की बारीक बारीक चीज़ों में कैसी रियायत की, ये नहीं था कि चूँकि हम इमाम हैं, हम बड़े हैं, हम सेठ हैं और ये लोग हमारे नौकर हैं, हम पीर हैं और ये हमारे मुरीद हैं, हम उस्ताद हैं, ये सब हमारे शागिर्द हैं, लिहाजा सारे हुकूक हमारे हो गए, हम जो चाहे करें, हम किसी के मिजाज का ख्याल रखे न रखे क्या फ़र्क पड़ता है, इन लोगों का कोई हक नहीं। नहीं, बल्कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक एक सहाबी के मिजाज की रियायत करके दिखाई। और एक वाकया, एक मरतबा जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एतिकाफ का इरादा फरमाया तो हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, मेरा दिल भी चाहता है कि आपके साथ एतिकाफ करूं। वैसे तो ख्वातीन के लिए मस्जिद में एतिकाफ करना कोई अच्छी बात नहीं है, ख्वातीन को एतिकाफ करना हो तो अपने घर में करें, लेकिन हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का मामला इस लिहाज से मुख्तलिफ था कि उनके घर का दरवाज़ा मस्जिद में खुलता था। अब अगर उनके घर के दरवाजे के साथ ही उनकी एतिकाफ की जगह बना दी जाती और उसके साथ ही हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एतिकाफ की जगह होती तो किसी बेपरदगी का एहतमाल न होता। जब ज़रूरत होती तो घर में चली जाती और फिर वापस आकर अपने एतिकाफ में बैठ जाती, इसलिए अगर वो मस्जिद में एतिकाफ फरमाती तो कोई खराबी लाजिम ना आती। इसी वजह से जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त मांगी कि मैं आपके साथ एतिकाफ करना चाहती हूँ तो आपने इजाज़त दे दी, लेकिन जब 20 रमज़ानुल मुबारक की तारीख आई तो उस दिन आप कहीं बाहर तशरीफ़ ले गए थे। जब वापस तशरीफ़ लाए और मस्जिद नबी में पहुँचे तो आपने देखा कि मस्जिद नबी में बहुत सारे खैमे लगे हुए हैं, मस्जिद के अंदर बहुत सारे खैमे लगे हुए हैं। आपने लोगों से पूछा कि ये खैमे किसके हैं, लोगों ने बताया कि ये आपकी बीवियों के हैं। जब हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को एतिकाफ़ करने की इजाज़त मिल गई तो दूसरी बीवियों ने चाहा कि हम भी ये सआदत हासिल कर ले। हजरत आयशा को एतिकाफ़ करने की इजाज़त जो मिली उसकी नौयत कुछ अलग थी, लेकिन दूसरी बीवियाँ उसको समझ न सकी और सबने मस्जिद में आकर के अपने खेमे लगा लिए। उस वक्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह एहसास हुआ कि हजरत आयशा का मामला तो मुख्तलिफ था, वो तो अलग था, इसलिए कि उनका घर तो मस्जिद नबवी से बिल्कुल लगा हुआ था और दूसरी बीवियों के मकान तो मस्जिद नबवी से दूर है। अगर उन्होंने भी एतिकाफ़ किया तो उनका बार बार आना जाना रहेगा और इसमें बेपरदगी का एहतमाल है, और इस तरह मस्जिदों का और इस तरह औरतों का मस्जिद के अंदर एतिकाफ़ करना मुनासिब भी नहीं है, इसलिए आपने उनके खैमे देखकर इरशाद फरमाया, अल बिर्र युरिदना, क्या ये खवातीन कोई नेकी करना चाहती है? औरतों ने इस तरह से खेमे लगा लिए तो आपने कितने अच्छे अंदाज में इस बात को समझाने की कोशिश की, फरमाया क्या ये औरतें नेकी कमाना चाहती है? मतलब ये था कि इस तरह औरतों का मस्जिद में एतिकाफ करना कोई नेकी की बात नहीं है, अगर ये औरतें नेकी करना चाहती है तो औरतों का मस्जिद में एतिकाफ करना ये कोई नेकी की बात नहीं है। इस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मीठा जुमला कहकर के उन सारी औरतों को समझा दिया और सारी औरतें बात को समझ गई और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मंशा के मुआफिक उन्होंने अपने खैमे निकाल लिए। अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला हम सब को भी इस्लामी माशरा और इस्लामिक कल्चर खूब अच्छी तरीके से समझने की तौफीक अता फरमाए और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। और एक ख़ास बात यह कहनी है कि जुमा की नमाज़ के कुछ फ़राइज़ है, उसमें से दो चीज़ों में शायद हमको इल्म न होने की वजह से गफलत हो रही है। एक गफलत ये हो रही है कि हम दो रकात फ़र्ज पढ़ते हैं, उसके बाद दुआ जैसे हो जाती है फ़ौरन हम मस्जिद से चले जाते हैं, जबकि जुमा की कुल 14 रकातें हैं जिसमें से 12 रकातें पढ़ना तो ज़रूरी है, जिसमें 4 सुन्नत 2 फ़र्ज से पहले जो अभी हम अदा करेंगे। फिर 2 फ़र्ज़ पढ़ने के बाद इमाम साहब के साथ हमने जमात के साथ 2 फ़र्ज़ पढ़ ली, उसके बाद 4 सुन्नत और है और वो 4 सुन्नत के बाद 2 सुन्नत और है और वो 2 सुन्नत के बाद 2 नफिल और है। वो 2 नफिल अगर नहीं पढ़नी कोई बात नहीं, लेकिन 4 सुन्नत और 2 सुन्नत ये सुन्नत मौकिदा है जिसको पढ़ना ज़रूरी है। एक बात तो ये, दूसरी बात ये कि जब जुमा का खुतबा इमाम साहब देते हैं तो बाहर सहन में जितने साथी होते हैं, शायद इल्म न होने की वजह से वो साथी बहुत बातें करते हैं और इतनी सारी बातें होती हैं कि आगे वाली सफ़ों में भी उसकी आवाज़ आती है, जबकि
जुमा के दो खुतबे दो रकात की जगह पर है। जुमा का खुतबा जब शुरू हो जाए तो उस वक्त अगर कोई बातें कर रहा हो तो उसको यूँ कहना कि भाई चुप हो जा, खामोश हो जा, खुतबा हो रहा है, ये भी हराम है, ये भी हम नहीं कह सकते। हम अगर नमाज में हो, हमने नमाज की नीयत बांध ली, बाजू में कोई बातें कर रहा है, तो क्या नमाज के हालत में हम बाजू वाले को बातों से रोक सकते हैं? नहीं रोक सकते। ठीक उसी तरह से जुमा का जब खुतबा हो रहा हो तो उस वक्त बात करना या कोई बात करता हो तो उसको बातों से रोकना, ये सराहतन हराम है। तो इस बात का हम सब ख्याल रखें। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए, सुन्नत अदा फरमा ले।